ये देखो बच्चों यहाँ पे कितने सारे टॉयज है बच्चों। ये देखो हॉल्कमैन, ओ नो, ये देखो हॉल्कमैन तो पुलिस कार के ऊपर बैठा हुआ है बच्चों, ओ नो। ये देखो बच्चों ट्रैक्टर के ऊपर कौन है बच्चों, ये देखो बच्चों, इसको तो देखना पड़ेगा बच्चों कौन है। ये देखो बच्चों स्टीपर के ऊपर तो मुझे थानोस लग रहा है, लेकिन देखना पड़ेगा। यहाँ पे देखो जेसीबी कीचड़ में कितना फंसा हुआ है बच्चों। और सीट बच्चों, ये देखो ट्रैक्टर, ओ नो, ये देखो टेम्पो बच्चों, वाह इसके अंदर तो। इसके बाद में देखो कौन है बच्चों, ये तो डंपर है बच्चों, वाह। यहाँ पे देखो ये काव भी गिरा हुआ है बच्चों, लेट्स गो बच्चों। चलो बच्चों ये देखो मिनी ट्रैक्टर। चलो बच्चों इन सारे खिलौनों को एक एक करके इस पर पानी में धोना पड़ेगा, उसके बाद इसे रैंप से नीचे करके पार्किंग में लगाना पड़ेगा। लेट्स गो बच्चों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलो बच्चों सबसे पहले पुलिस कार और इस हल्कमैन को भी पानी में डुबा देते हैं। ये लो बच्चों हमने इसको डुबा दिया है बच्चों। ये देखो मिनी ट्रैक्टर, वाह। ये देखो ट्रैक्टर कितना गंदा हो चुका है, ओ नो बच्चों। ट्रैक्टर के लिए वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब। चलो इसको पानी में डुबाते हैं। ये लो बच्चों हमने इसको डुबा दिया है बच्चों। ये देखो बच्चों ये कौन सा गाड़ी है बच्चों, ये तो टेम्पो है बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा। चलो इसको डुबाते हैं, वाह ये हमने डुबा दिया है बच्चों। ये देखो बच्चों एचएमटी मिनी ट्रैक्टर, वाह ये तो चल भी नहीं पा रहा है बच्चों। लेट्स गो बच्चों, चलो इसको पानी में डुबाना पड़ेगा। ये लो बच्चों हमने इसको पानी में डुबा दिया है बच्चों। ये देखो बच्चों कौन सा खिलौना है, ओ नो, वाह ये देखो थाइनोस, वाह। चलो बच्चों ये थाइनोस को पानी में डुबाते हैं। ये लो बच्चों हमने थाइनोस को पानी में डुबा दिया है बच्चों, वाह। ये देखो बच्चों डंपर, ओ नो, ये देखो डंपर कितना कीचड़ में फंसा हुआ है, ये तो बिल्कुल गंदा हो चुका है बच्चों। लेट्स गो, चलो इस डंपर को भी धोते हैं। ये लो हमने पानी में इसको डुबा दिया है बच्चों। ये देखो बच्चों ये तो जेसीबी है बच्चों, वाह जेसीबी कितना गंदा हो चुका है। चलो इसको भी पानी में डुबाते हैं। ये लो बच्चों हमने इसको डुबा दिया है बच्चों। ये देखो बच्चों ये तो टिपर है बच्चों, वाह ये देखो टिपर कितना प्यारा लगने लगा बच्चों। चलो इस टिपर को पानी में डुबाते हैं। ये लो हमने इसको डुबा दिया है बच्चों। ये देखो बच्चों ये तो ट्रैक्टर है बच्चों, इसके ऊपर तो स्पाइडरमैन बैठा हुआ है बच्चों। लेट्स गो, चलो इसको धोते हैं बच्चों। ये लो हमने इसको डुबा दिया है पानी में बच्चों। ये देखो बच्चों पोर्च से कलर का है बच्चों। ये देखो, चलो बच्चों इसको भी पानी में डुबाते हैं। ये लो हमने इसको डुबा दिया बच्चों। ये देखो ये काव है बच्चों, वाह ये काव को भी पानी में डुबाना ही पड़ेगा बच्चों। चलो इसको डुबाते हैं। ये लो हमने इसको डुबा दिया बच्चों। ये देखो जेसीबी है ना, ये जेसीबी तो कितना गंदा हो चुका है। ये देखो बच्चों ये तो मिट्टी साफ करने लगा बच्चों, ओ नो ये तो साफ भी नहीं हो रहा। ये देखो बच्चों, चलो इसको पानी में डुबाना पड़ेगा। ये लो हमने इसको भी पानी में डुबा दिया बच्चों। ये देखो किसान चाचा का एचएमटी मिनी ट्रैक्टर, ये देखो बच्चों कितना गंदा हो चुका है, ओ नो बच्चों। इस ट्रैक्टर के लिए वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब। ये देखो ये तो बिल्कुल कीचड़ में फंसा हुआ है। चलो इसको पानी में डुबाते हैं। ये लो बच्चों हमने इसको डुबा दिया। ये देखो थाइनोस बच्चों, ओ नो थाइनोस तो पलट गया बच्चों। ये देखो थाइनोस को यहाँ पे हमने बिठा दिया इस टिपर के ऊपर। चलो बच्चों इस थाइनोस और टिपर को पानी में डुबा देते हैं। ये लो बच्चों हमने सारे के सारे खिलौनों को डुबा दिया बच्चों। चलो बच्चों अब सबको एक एक करके धोना पड़ेगा। लेट्स गो बच्चों, वाह बच्चों ये देखो हमने टिपर को कितने अच्छे तरीकों से धो दिया है बच्चों। चलो बच्चों टिपर को नीचे करते हैं। टिड़नी नी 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 टिड़नी नी। ये देखो बच्चों हमने टिपर को यहाँ पे पार्किंग में कितने अच्छे तरीकों से लगा दिया है। ये कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों ये देखो थाइनोस, चलो थाइनोस को धोते हैं। वाह बच्चों ये देखो थाइनोस को हमने कितने क्लीन कर दिया बच्चों। चलो इस थाइनोस को इस टिपर के ऊपर बिठा देते हैं बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। लेट्स गो बच्चों, चलो दूसरे वीडियो स्टार्ट करते बच्चों। ये देखो बच्चों ट्रैक्टर, चलो इसको धोते हैं। वाह बच्चों ये देखो हमने ट्रैक्टर को कितने अच्छे तरीकों से धो दिया। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा ट्रैक्टर, ये तो चलने भी लगा है बच्चों, वाह। लेट्स गो बच्चों, चलो बच्चों इसको नीचे करते हैं। ओ नो, चलो बच्चों ये देखो, ओ नो, वाह देखो कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी। ये देखो बच्चों हमने ट्रैक्टर को यहाँ पे पार्किंग में लगा दिया है बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा ट्रैक्टर बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौने की बारी है बच्चों। ये देखो हल्कमैन, चलो हल्कमैन को धोते हैं। वाह ये देखो बच्चों हमने हल्को को धो दिया। हल्को को यहाँ पे बिठा देते हैं बच्चों, इस बालू के ऊपर बिठा देते हैं। ये देखो बच्चों ये तो रोड के बगल में ही बिठा दिया मैंने इसको बच्चों। लेट्स गो बच्चों, चलो दूसरे खिलौने के बारे। ये देखो बच्चों जीप, चलो बच्चों ये देखो हमने जीप को कितने अच्छे तरीकों से धो दिया बच्चों। ये देखो वाह ये तो चलने भी लगा बच्चों। चलो जीप को नीचे करते हैं। टिड़नी नी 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 टिड़नी नी। ये देखो बच्चों हमने यहाँ पे जीप को पार्किंग में लगा दिया है बच्चों। लेट्स गो बच्चों, चलो दूसरे खिलौने की बारी है बच्चों। ये देखो थाइनोस, चलो इसको धोते हैं।
चलो बच्चों ये देखो थाइनस को हमने कितना क्लीन कर दिया। थाइनस को यहाँ पे ही बिठा देते हैं इस जीप के ऊपर बच्चों। ये लो हमने बेबी बिठा दिया बच्चों। वाह ये देखो बच्चों ये तो गिर जाता है, इसको ऐसे करके बिठा देता हूँ बच्चों। ये लो हमने बिठा दिया बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौनों की बारी है। ये देखो वाह ये देखो बच्चों ये तो पुष्पा का लोरी ट्रक निकला बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी। ये देखो बच्चों हमने यहाँ पे इसको पार्किंग में लगा दिया बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। लेट्स गो बच्चों। चलो दूसरे खिलौनों के बारे दूसरे खिलौनों को धोते हैं बच्चों। वाह बच्चों ये देखो चमटी मिनी ट्रैक्टर। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा बच्चों। चलो इस ट्रैक्टर को नीचे करते हैं। टिड़नी नी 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 टिड़नी नी। ये देखो बच्चों हमने ट्रैक्टर को कितनी अच्छी तरीकों से यहाँ पर पार्किंग में लगा दिया है बच्चों। वाह बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौनों की बारी है। चलो दूसरे खिलौनों को निकालते हैं। वाह ये देखो बच्चों ये तो ऑटो क्रेन निकला। ये तो मिनी ऑटो क्रेन है बच्चों। चलो इसको भी नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी पिपी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी। ये देखो बच्चों हमने यहाँ पे इसको पार्किंग में लगा दिया बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौनों की बारी है। दूसरे खिलौनों को निकालते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों ये तो एचएमटी मिनी ट्रैक्टर रेड कलर का निकला बच्चों। ये देखो कितना क्लीन हो गया बच्चों। ये देखो बिल्कुल प्यारा लगने लगा है। ठीक इसके बगल में हल्कमैन भी बैठा हुआ है बच्चों। चलो इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी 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 टिड़नी। ये देखो बच्चों हमने यहाँ पे ट्रैक्टर को कितने अच्छे तरीकों से पार्किंग में लगा दिया बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा है। चलो बच्चों ये देखो स्पाइडरमैन इसको धोते हैं। वाह हमने स्पाइडरमैन को धो दिया बच्चों। स्पाइडरमैन को इस ट्रैक्टर के ऊपर बिठा देते हैं। ये देखो बच्चों वाह ये देखो बच्चों ये कितना प्यारा लगने लगा है। चलो बच्चों दूसरे खिलौनों की बारी है। दूसरे खिलौनों को निकालते हैं। ये देखो कौन सा खिलौना निकल गया बच्चों। वाह ये तो डंपर निकल गया बच्चों। ये देखो कितना क्लीन हो गया। ये तो बिल्कुल न्यू लग रहा है बच्चों। चलो बच्चों इसके लिए वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब। चलो इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी। ये देखो बच्चों हमने यहाँ पे देखो डंपर को कितने अच्छे तरीके से पार्किंग में लगा दिया है बच्चों। लेट्स गो बच्चों। चलो दूसरे खिलौनों की बारी है बच्चों। दूसरे खिलौनों को निकालते हैं। इसमें भी बहुत सारे खिलौने हैं बच्चों। ये देखो बच्चों ये तो जेसीबी। चलो इसको धो लेते हैं। वाह बच्चों ये देखो हमने जेसीबी को कितने अच्छे तरीकों से धो दिया। चलो इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी। ये देखो बच्चों हमने यहाँ पे जेसीबी को पार्किंग में लगा दिया बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौनों की बारी है। ये देखो बच्चों टेम्पो मुझे दिख रहा है। चलो इसको निकालते हैं बच्चों। ये देखो कितना प्यारा लगने लगा है टेम्पो को। वाह टेम्पो के लिए वीडियो को लाइक कर दो, चैनल का सब्सक्राइब। चलो इस टेम्पो को नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी। ये देखो बच्चों हमने यहाँ पे टेम्पो को पार्किंग में भी लगा दिया है बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौने की बारी देखना पड़ेगा कि और कौन कौन से इसमें खिलौने हैं। वाह बच्चों एक और जेसीबी निकल चुका है। वाह ये देखो बच्चों जेसीबी को हमने निकाल दिया बच्चों। ये देखो बच्चों वाह ये देखो। चलो जेसीबी को नीचे करते हैं। टिड़नी नी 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 टिड़नी नी। ये देखो बच्चों हमने जेसीबी को यहाँ पे पार्किंग में लगा दिया है बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौने की बारी है। दूसरे खिलौनों को निकालते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों टिपर। चलो इसको और धो लेते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों वाह ये देखो टिपर कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी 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 टिड़नी नी। ये देखो बच्चों हमने टिपर को यहाँ पे पार्किंग में लगा दिया है बच्चों। वाह ये कितने प्यारा लगने लगा बच्चों। चलो बच्चों दूसरे खिलौने की बारी है। दूसरे खिलौनों को निकालते हैं। और कौन कौन से इसमें खिलौने बचे हुए। ये देखो किसान चाचा का ट्रैक्टर। वाह ये देखो किसान चाचा का ट्रैक्टर कितना प्यारा लगने लगा बच्चों। चलो इसको नीचे करते हैं। टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी नी टिड़नी। ये देखो बच्चों हमने किसान चाचा के ट्रैक्टर को पार्किंग में लगा दिया बच्चों। चलो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में बच्चों, तब तक के लिए बाय बाय।